देखेंगे जिनको भी चेस्ट में कंजेशन है और खांसी आ रही है, बार बार खांसते खांसते परेशान है आप, तो उसके लिए एक हमारा छोटा सा पॉइंट्स, इसे करने से आपकी खांसी में तुरंत रिलीफ मिलेगा। करना क्या है, हमें ये ऐसे रखना है, पेशेंट्स को इस तरह लेटाना है और यहां दोनों हाथों से हल्का सा यहां ऐसे प्रेशर देना है। 1 2 3 4 5 6, फिर यहां प्रेशर देना है 6 सेकंड। 1 2 3 4 5 6 सेकंड के लिए यहां प्रेशर देना है। ये हमें 6 बार करना है। 1 2 3 4 5 6, इसी तरह 6 बार करना है और रिलैक्स करना है। यहां ऐसे 12 बार चेस्ट पर रबिंग करनी है और 12 बार इधर रबिंग करनी है, बस।